In this video, I explain the main parts of an ICU ventilator in simple way, and I used Hindi language for every nursing students and medical learners. This video will help medical learners understand ventilator basic easily. Everything I explain step by step. Let's watch. वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक चीज़ आप लोगों को क्लियर कर दूं कि वेंटिलेटर का स्ट्रक्चर अकॉर्डिंग टू ब्रांड होता है, थोड़ा अलग अलग होता है, लेकिन मेन कॉन्सेप्ट जो है ना वो सेम होता है हर वेंटिलेटर का। दिस इज़ मॉनिटर। ये वेंटिलेटर का डिस्प्ले स्क्रीन होता है। इसमें पेशेंट का रेस्पिरेटरी रेट, टाइडल वॉल्यूम, प्रेशर और अलार्म etc सब कुछ दिखाई देता है। कंट्रोल बटन्स, यहाँ से हम वेंटिलेटर सेटिंग सेट कर सकते हैं, जैसे टाइडल वॉल्यूम हो गया, रेस्पिरेटरी रेट हो गया, ऑक्सीजन लेवल हो गया। नेक्स्ट, इंस्पिरेटरी पोर्ट या इंस्पिरेटरी पाइप, जिससे हम पेशेंट को ऑक्सीजन देते हैं। ये हो गया एक्सपिरेटरी पाइप या एक्सपिरेटरी पोर्ट। इस पाइप से पेशेंट का CO2 बाहर निकलता है वेंटिलेटर के थ्रू से, और इस पाइप के पास में देख रहे हो एक फिल्टर लगा हुआ रहता है जो वेंटिलेटर को बचाता है इन्फेक्टेड होने से। जो ऑक्सीजन पाइप है उस पाइप के नीचे आ गया है ह्यूमिडिफायर चेम्बर। ये ऑक्सीजन को गर्म और मॉइस्ट बनाता है ताकि पेशेंट के एयरवे ड्राई ना हो जाए, म्यूकस को हार्म कर सकता है गले का। जो ह्यूमिडिफायर चेम्बर है उसमें 2 लेयर रहता है। एक में डिस्टिल्ड वाटर भरा जाता है और उसके नीचे ठीक नीचे रहता है हीटिंग प्लेट, जो डिस्टिल्ड वाटर को गर्म करता है, और उससे उसके बाद जो ऑक्सीजन आता है, इस पाइप को आप लोग देख रहे हो, जो ये ऑक्सीजन पाइप है, इंस्पिरेटरी पाइप है, वो वेंटिलेटर के अंदर गया है, फिर वहाँ से ह्यूमिडिफायर होके फिर बाहर इनपुट होके फिर आउटपुट बाहर और एक पाइप से निकल के फिर पेशेंट के अंदर जाता है, लंग्स में जाता है। टेम्परेचर सेंसर, ये गैस का टेम्परेचर मॉनिटर करता है ताकि पेशेंट को सेफ़ टेम्परेचर मिले। जैसे कि इसको सेट किया जाता है हमारा बॉडी का टेम्परेचर का अकॉर्डिंग, लाइक 36 डिग्री सेल्सियस 98 डिग्री फ़ारेनहाइट हो गया। और ये टेम्परेचर सेंसर जो है वो अलग अलग जगह लगा रहता है। ह्यूमिडिफायर के पास भी आपको देखने मिलेगा, और कंट्रोल बटन के ठीक नीचे वहाँ पे भी देखने को मिलेगा, लेकिन कॉन्सेप्ट सेम ही है। जो एक्सपिरेटरी पाइप है उस